फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बच्चों में होने वाले सर्दी खांसी बुखार का एक ज़बरदस्त ड्रॉप के बारे में बताना चाह रहा हूँ, जिसका नाम है फेब्रेक्स प्लस। इसको आप 6 महीने के नीचे वाले बच्चे को आसानी से दे सकते हो। वैसे तो 9 महीना से लेके 1 साल के बच्चे तक को दे सकते हो। देखिए, इसका फार्मूला है पैरासीटामॉल, फेनिलएल्फामिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनिरामिन मिलेट मिला हुआ है। ये ज़बरदस्त है दोस्तों। बच्चे को बुखार हो, बुखार के साथ सर्दी खांसी हो तो आप इसको दे सकते हो। बच्चे को देखो, बच्चों को देना कितना है। अगर बच्चा जीरो साइज का है तो उसे तीन ड्रॉप दे सकते हो, 3 बूंद दे सकते हो। और अगर बच्चा 3 महीना से ऊपर है तो 4 ड्रॉप देना है। 3 से 6 महीना का है तो उसको 10 ड्रॉप देना है। 6 से 9 है तो उसको 12 ड्रॉप देना है। और 9 से 1 साल के बीच है तो 20 ड्रॉप देना है बच्चे को। उसको आप 1 से 4 टाइम तक दे सकते हो, सुबह शाम दोपहर, और बीच में भी 4 घंटे के अंतराल करके दे सकते हो। ये ज़बरदस्त है दोस्तों, ब्रांडेड कंपनी है इंडिगो का, और आपको मार्केट में बहुत ही सस्ता प्राइस, दूसरे कंपनी के मुकाबले आपको ये सस्ता मिलेगा। 58 रुपये में हर मेडिकल शॉप में इसको आप प्राप्त कर सकते हो। ये तुरंत असर करने वाला ज़बरदस्त ड्रॉप है जिसका नाम है फेब्रेक्स प्लस। थैंक यू दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसमें अनेक प्रकार के बीमारियों का सटीक दवा है, सटीक, आप एकदम विश्वसनीय दवा का जानकारी और दवा प्राप्त कर सकते हैं। थैंक यू।